घेराव किए थे कांग्रेस पार्टी के द्वारा, तो कैसा रहा विधानसभा घेराव? इसके बारे में बताएं, क्या क्या मुद्दा रहा और इसमें कैसा लगा आपको? देखिए, सबसे पहले तो आपके चैनल के माध्यम से इस प्रदेश की सभी तमाम जनता से तो मैं चैत्र नवरात्रि की और चेट्रोचंड की भगवान चेट्रोचंड की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और विधानसभा गिराव कांग्रेस के सफल हो गया और निश्चित तौर पर विधानसभा घेराव कांग्रेस का था, लेकिन आवाज़ आम जनता की थी, छत्तीसगढ़ की जनता की थी। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी इस प्रदेश में जब से सरकार आई है, महिला युवा ऐसा कोई वर्ग नहीं है जिसके साथ आज घटनाएं नहीं हो रही है। ना यहाँ व्यापारी खुश है, ना यहाँ किसान खुश है, ना यहाँ युवा खुश है, ना यहाँ महिला सुरक्षित है। हर वर्ग के साथ जो है छलने का कार्य भारतीय जनता पार्टी कर रही है। महंगाई चरम पर है, बेरोजगारी का आरंभ सर चक्र हो रहा है। आज देखिए, बेरोजगारी के कारण आज युवा जो है ड्राई ड्रग्स की ओर जा रहे हैं। अपराध हर गली में, छत्तीसगढ़ के हर गली में अपराध हो रहे हैं। जो पहली सरकार हमारी कांग्रेस की थी, पूर्व में कांग्रेस की भूपेश बघेल जी की सरकार थी, छत्तीसगढ़ के हर एक वर्ग को, खासकर ग्रामीण अर्थव्यवस्था को जो सुधारने का कार्य भूपेश बघेल जी ने किया है। उस समय भी 2.5 साल कोरोना जैसी महामारी हमारी सरकार के टाइम में थी, लेकिन उसके बावजूद भी आमजन के फाइनेंशियली कोई किसी प्रकार की कमी नहीं हुई। व्यापारी व्यापार कर, लॉकडाउन के बाद व्यापार जो है तेजी से बढ़ा उनका। और तो और जो आज की जो सरकार है, कल छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा कहा जाता था, लेकिन अब जो है अफीम का कटोरा कहा जाता है। ये कल जिस खेत में, जिस जमीन पर हम धान उगाते थे, चना उगाते थे, गेहूं उगाते थे, मक्का उगाते थे, आज वहां ये भारतीय जनता पार्टी के नेता अफीम उगा रहे हैं। इनकी शराब के इतने सारे घोटाले हैं, लगातार शराब के घोटाले हुए हैं, लगातार ये शराब से 10 गुना ज्यादा प्रॉफिट कमाने वाले काम कर रहे हैं, जो कि हमारे यहाँ आज तक कभी हमने सुना नहीं था। अफीम आज देखिए, इन्हीं की निगरानी में अफीम की खेती हो रही है। आज देश में और इस प्रदेश में ये लोग कहते हैं कि कोई सिलेंडर की कमी नहीं हो रही। मैं यहाँ से थोड़ी ही दूर, मैं जब सुबह निकलता हूँ जी ये एटीएम चौक के पास अवंती विहार में जी 700-800 लोगों की लाइन लगी रहती है, और ये लाइन 4 बजे से लगती है। हर जो है एजेंसी, सिलेंडर एजेंसी के पास आप देख लीजिए, इनके भाजपा के जो नेता हैं, जो पार्षद हैं, 35 सिलेंडर इनके घर से जब्त हो रहे हैं। काला बाजारी तो ये कर रहे हैं। हर गली में चाकू अलग चल रहे हैं, महिला रात की निकल नहीं पा रही है। तो बिल्कुल ये जो कांग्रेस का विधानसभा घेराव था, विधानसभा घेराव कांग्रेस का था, लेकिन आवाज आम जनता की थी, और इसी कारण यह जो घेराव है ये सफल। परिचय दे देंगे। मैं सुशील सन्नी।